हेलो एवरीवन, आई एम शुभम कुमार. आई सिक्योर्ड ऑल इंडिया रैंक 1 इन सीएससी 2020 एंड आई हेल फ्रॉम कटिहार डिस्ट्रिक्ट बिहार एंड आई हैव डन माय ग्रेजुएशन इन सिविल इंजीनियरिंग फ्रॉम आईटी बॉम्बे फ्रॉम 2014 टू 2018 एंड फ्रॉम 2018 ऑनवर्ड आई स्टार्टेड माय यूपीएससी प्रिपरेशन एंड थ्रू दिस वीडियो आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन माय ऑप्शनल स्ट्रैटेजी. आई विल शेयर माय बुक लिस्ट एंड आई विल explain how I secured 320 marks in my optional. Many questions are there that why I chose anthropology. So little bit background to it. I started my preparation in 2018 and that time I chose civil engineering as my optional. And after 6 months of preparation, when I gave my 2018 attempt and I was not able to clear prelims that year. So that time I decided to wisely choose my optional, to give a second thought. And by considering many factors, like because I was losing interest in civil engineering, as well as civil engineering is not that scoring as well. And I used to do a lot of mistakes in problem solving in civil engineering. I decided to change my optional to any social science subject. From my school days and in college also, I chose few social science subjects, and I developed interest and I used to like it. During my UPSC preparation, I compared few optional that I can take. For example, geography, PSIR, psychology, sociology, and anthropology. I compared the syllabus. So I think this is the basic iteration that I have done, that I compared the syllabus. I read few articles, few toppers talks. I watched videos on that. And then when I decided to choose anthropology, I gave around 40 to 45 days. I read few books on that. And I read toppers' answers and compared it with like my strength, whether I would be able to write those answers or not. तो बुक सोर्सेस करंट अफेयर्स में मैं सिविल्स डेली के बारे में बता रही थी. बहुत ही रिच क्वालिटी का कंटेंट आपको मिलता है. अच्छी बात यह है कि अगर आप ऐसे कोई भी टॉपिक है, सपोज इंडो अफगान, उसमें आपको साल भर की जितनी न्यूज़ है वो एक के बाद एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आपको मिल जाएगी. तो आप वहाँ से एक साल का करंट अफेयर्स हर टॉपिक वाइज रिवाइज कर सकते हैं. आप सिविल्स डेली को ज़रूर एक्सप्लोर करेगा. Anudeep Dhurishetty sir, he followed the Samachar Manthan right. of Civils Daily. Right. So that was the reason, sir, that I've taken the prelims test series and mains test series also. Second बार जब मैंने mains लिया तो आपके through direct मैंने answer writing में काफी help किया, आपने copy check करी. तो जिस चीज का मैं कह रहा था sir, the art of answer writing, because you have to display those qualities which is required as a civil servant. तो वो जो आंसर राइटिंग आपने चीजें बताई थी कि कैसे कैसे इसको पॉइंटेड लिखो, सब टाइटल्स डालो, तो वो ओवरवेलमिंग सा लगता है, बट वो स्लोली स्लोली आता है, वो इंग्रीडिएंट करना, तो वो सिविल्स के लिए काफी हेल्प करा. सो माय स्ट्रेंथ लाइज इन ड्राइंग डायग्राम्स. आई वाज डिसेंट इन बायोलॉजी एज वेल एंड आई वाज हैविंग दैट इंटरेस्ट इन ट्राइबल एरिया, ट्राइबल अफेयर्स, ट्राइबल एरियाज. So because of all these factors, comparing my interest and my strength, I decided to choose anthropology. And and there's also another reason that because anthropology was doing well in those years in 2018, 2019, and also because there was good results and everything. So I decided to choose anthropology as my optional. And another thing is people generally ask me कि आपने coaching कहाँ से किया, from where did you did the coaching. So I did my coaching from VAD ICS in Delhi, and people ask me whether it is helpful or not. The policy of sir, VAD sir is clear that he won't teach you more than 25% in the class. He will just tell the sources from where you have to study from your own. He will check your answers and he will force you to write those answers. So I joined the coaching institute, and whether it was helpful or not, I would say that it was helpful. And in my first attempt in 2019, I used such resources. And in my 2020 attempt, in my third attempt, like second mains and third attempt, I decided to prepare from my own notes and from some notes which I had made and from the books that I referred.
एंड आई ऑल्सो ज्वाइंट L2A टेस्ट सीरीज, लर्न टू अचीव टेस्ट सीरीज. आई ज्वाइंट इन 2019. इन 2020 आई डिड नॉट ज्वाइन एनी टेस्ट सीरीज. आई जस्ट रोट टेस्ट पेपर्स फ्रॉम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस. एंड कमिंग टू माई बुक लिस्ट in 2019, that was my second attempt and first mains. So in that attempt, I first referred a few books, like in sociocultural anthropology, I referred In Search of Ourselves by Wadser, and other parts, other areas of the topic. I referred it from Simplified Anthropology by Vivek Bashmeser and Sachin Gupta sir's notes. And I also referred that year Varneet Negi's sir notes. So my whole preparation was basically divided into many iterations. That I firstly focused on doing one complete full syllabus in a basic way, and then add a certain value to it, like learn thinkers, books and other things, and then add my my own knowledge of anthropology and make it a more better. So pehle attempt mein maine ye teen cheez refer kiya. फिर दूसरे अटेम्प्ट में मैंने डीमिस्टिफाई एंथ्रोपोलॉजी बाय अक्षर जैन सर, उसको मैंने रेफ़र किया. और आई यूज टू गूगल अलॉट. सो वेन एवर देर इज़ अ कंसेप्ट दैट आई एम फाइंडिंग इट डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड थ्रू दीज बुक्स और थ्रू दीज नोट्स, आई यूज टू गूगल दोज. फॉर एग्जाम्पल, अगर सेक्रेट कॉम्प्लेक्स का एक कंसेप्ट है जिसको मैं जो है वो सिंप्लीफाइड एंथ्रोपोलॉजी या डीमिस्टिफाइड एंथ्रोपोलॉजी एंड या सर के नोट से नहीं समझ में आ रहा है, देन आई यूज टू गूगल दोज टॉपिक्स ऑन इंटरनेट, और फिर उससे रिलेटेड आर्टिकल्स बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं. फिर उसको मैं पढ़ लेता था, और उससे अगर कोई वैल्यू एडिशन, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, कुछ यूनिक इन्फॉर्मेशन अगर मिलता था तो वो अपने नोट्स में ऐड कर लेता था. सो मेरा जो प्रिपरेशन रहा इंटायर एंथ्रोपोलॉजी, आई विल एक्सप्लेन लिटिल बिट कि कैसे ये जर्नी स्टार्ट हुआ. 2018 में जब जुलाई में मैं एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शन सेलेक्ट किया, देन नो फॉर थ्री मंथ्स आई वेंट टू कोचिंग वैद सर के, एंड ही कवर्ड अराउंड 25%. फिर उसके बाद जो है मुझे रियलाइजेशन हुआ कि एटलीस्ट टेस्ट सीरीज वगैरह ज्वाइन कर लेते हैं, क्योंकि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट बिफोर प्रीलिम्स टू राइट फ्यू टेस्ट. सो मैं L2A लर्न टू अचीव जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है वहाँ गया, वहाँ से मैं ज्वाइन किया टेस्ट सीरीज, और फिर 3 से 4 टेस्ट मैं जनवरी 2019 में मैं लिखा. एंड देन फ्रॉम देयर आई गेन्ड कॉन्फिडेंस. तो वहाँ पे एक कॉन्फिडेंस आया कि मैं एक बेसिक आंसर्स लिख पा रहा हूँ. फिर मैं उसको छोड़ दिया, फिर मैं GS के कुछ टेस्ट लिखा, फिर फरवरी एंड से मैं जो है वो प्रीलिम्स की तैयारी में लग गया था. जस्ट आफ्टर प्रीलिम्स इन 2019, आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन बोथ माई अटेम्प्ट इन 2019 एंड 2020 एज वेल. क्योंकि जो पहला अटेम्प्ट मेन्स जो होता है उसमें एक थोड़ा अलग स्ट्रैटेजी मैं फॉलो किया, क्योंकि मेरा प्रीलिम्स से पहले उतना ऑप्शनल कवर्ड नहीं था. मैं बस 30% कवर कर पाया था अच्छे से, और बाकी सब सिलेबस को मैं गो थ्रू किया था और एक बार मैं रीड आउट किया था. सो वहाँ के कंसेप्ट और बहुत सारे टॉपिक्स मेरे छूट भी गए थे. सो इसलिए इन 2019 आई फोकस्ड मेनली ऑन माई ऑप्शनल. सो फॉर 2 months आई रेड ऑप्शनल, एंड इन बिटवीन दोज व्हेन आई यूज टू रीड ऑप्शनल आई यूज टू राइट GS टेस्ट. बीच में GS के टेस्ट में टाइम निकाल के लिख लेता था, और उसमें थोड़ा प्रिपरेशन करके लिखता था GS का. लेकिन मेरा जो 2 महीने का जो कंटिन्यूस ऑप्शनल का प्रिपरेशन रहा, और वहाँ उस समय आई रेड सिंप्लीफाइड एंथ्रोपोलॉजी अच्छे से पढ़ा, उसको याद किया, देन आई रेफर सचिन गुप्ता सर नोट्स एंड वर्नीत नेगी सर नोट्स. सो ये सब पढ़ने के बाद, एंड यू नो बिकॉज आई रेफर टू मेनी रिसोर्सेज, सो एंड में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था कि एक ही टॉपिक को मैं बहुत जगह से पढ़ रहा था. देन व्हाट आई डिसाइडेड कि मैं टॉपिक वाइज नोट्स बनाना स्टार्ट किया. मैं उसके पेजेस को मैं टियर डाउन कर दिया, नोट्स के पेजेस को और बुक्स के पेजेस को, और उसको स्टेपल कर लिया, टॉपिक वाइज स्टेपल कर लिया, और जो रिपीटेटिव इन्फॉर्मेशन थे उसको मैं या तो कट कर दिया या उस पेजेस को हटा दिया. तो एक बेसिक नोट्स प्रिपेयर हो गया. आई डिड नॉट मेक माई ओन नोट्स. मैं एंथ्रोपोलॉजी में मैं अपने खुद के नोट्स नहीं बनाए. जो मेरे पास नोट्स या बुक्स अवेलेबल थे उसी में मैं एक्स्ट्रा पॉइंट्स खुद के मैं जो है वो नोट डाउन कर लेता था. एंड इफ़ आई
आई यूज टू फील दैट देयर इज समथिंग व्हिच इज मिसिंग देन आई यूज टू राइट इन फ्यू पेजेस फिर उसको मैं अटैच कर लेता था नोट्स के साथ में. सो दिस वॉज माई कम्प्लीट 2019 जर्नी. फिर मैं आफ्टर प्रीलिम्स आई गेव 3-4 मोर सेक्शनल टेस्ट. 2019 में द मेजर ड्रॉ दैट द लैकुने दैट आई फेल्ट इन माई प्रिपरेशन वॉज कि आई डिड नॉट अटेम्प्ट एनी फुल टेस्ट और कुछ कुछ टॉपिक्स जो हैं उसको मैं लीव कर दिया था क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था. जैसे आर्कियोलॉजी मैं बहुत हद तक छोड़ दिया था 2019 में और यूनिट 7 है लैंग्वेज एंड कम्युनिकेशन पे उसको मैं छोड़ दिया था. तो ऐसे कुछ कुछ टॉपिक्स मेरे छूट गए थे और जो तैयारी होता है वो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव नहीं था. बट इन 2019 द पेपर केम द लेवल ऑफ द डिफिकल्टी लेवल ऑफ मीडियम easy to medium, so I was able to attempt those questions where I was comfortable. मैं आर्कियोलॉजी का एक भी क्वेश्चन 2019 में अटैम्प्ट नहीं किया था और उसको जो है वो ऐसे ऐसे क्वेश्चन सेलेक्ट किए एग्जामिनेशन में कि आई वॉज एबल टू अटैम्प्ट क्वेश्चन इन 2019. एंड अनदर थिंग दैट आई फेल्ट दैट बिकॉज आई वॉज नॉट एबल टू कम्प्लीट द टेस्ट इन टाइम. मैं पहला टेस्ट जो है 5 घंटे में लिखा था, फिर दूसरा टेस्ट आई रोट इन 4.5 आवर्स, थर्ड टेस्ट आई रोट इन 3.5 आवर्स. तो इतना टाइम लग रहा था. बिकॉज ऑफ दैट आई वॉज नॉट एबल टू मैनेज टाइम वेल इन द एग्जामिनेशन. सो इन 2019 पेपर 1 द लास्ट 20 मिनट्स आई अटेम्प्टेड 70 मार्क्स ऑफ पेपर. क्वेश्चन नंबर 5 पूरा 50 मार्क्स प्लस एक 20 मार्कर. सिमिलरली इन पेपर 2 आई अटेम्प्टेड 50 मार्क्स क्वेश्चन नंबर इंटायरली क्वेश्चन नंबर 5 इन 20 मिनट्स. सो टाइम मैनेजमेंट अच्छा नहीं हो पाया था एंड बिकॉज ऑफ दैट आई स्कोर्ड 263 in 2019, 132 and 131. So it is a decent average score because I was able to write good answers in other areas. So ek decent marks aa gaya tha, but I was not very satisfied with my marks in optional. Isliye in 2020 I focused again more on optional. But here I focused on covering the entire syllabus in a more comprehensive way. सो जो भी टॉपिक्स मेरे जो 2019 में छूट गए थे आई स्टार्टेड फ्रॉम देयर. सो जस्ट आफ्टर रिजल्ट इन 2020 द रिजल्ट केम फॉर द सीएससी 2019. तो उस समय मेंस की पढ़ाई होने पाए क्योंकि प्रीलिम्स का मैं पढ़ रहा था. आफ्टर प्रीलिम्स इन अक्टूबर आई स्टार्टेड विथ जीएस प्रिपरेशन एंड इन नवंबर 2020 आई फोकस्ड इन आई डेडिकेटेड इंटायर 1 month टू ऑप्शनल प्रिपरेशन. तो एक महीना मैं पूरा दिया. आई स्टार्टेड विथ पेपर 2 और उसको 10 दिन में मैं कंप्लीट किया. आई डिड नॉट राइट टेस्ट राइट मतलब उस समय मैं टेस्ट नहीं लिखा. 10 दिन में मैं पूरा टेस्ट कंप्लीट किया एंड दिस ईयर आई रेफर्ड अक्षर जैन सर्स बुक और इसमें इसको मैं रेफर किया और उसको फिर मैं टीयर डाउन करके फिर सिमिलर प्रोसेस के साथ मैं सिलेबस वाइज जो है वो उसको मैं जो है स्टेपल किया और अपने नोट्स को एक जगह रखा. और फॉर पेपर 2 आई रेफर्ड फ्यू टॉपिक्स फ्रॉम रैंक 21 और 22 मंदब सर का एक नोट्स थे तो उन्होंने शेयर किया हुआ तो उसका मैं कुछ कुछ रेफर किया और एक अपना खुद का फिर जो है वो एक सिलेबस वाइज जो है वो अपने पास एक नोट्स जो है वो तैयार कर लिया. फिर पेपर 1 के लिए भी मैं जो है वो मेनली मैं जो है फिर अक्षय जैन सर के बुक को मैं रेफर किया. सो इन माई इंटायर प्रिपरेशन अपार्ट फ्रॉम द 2 बुक्स दैट आई रेफर सिंप्लीफाइड एंड डीमिस्टिफाइड एंथ्रोपोलॉजी आई रेफर्ड टॉपर्स नोट्स सचिन गुप्ता वर्णित सर नोट्स एंड अपार्ट फ्रॉम दैट आई ऑल्सो डिड वैल्यू एडिशन. अब ये वैल्यू एडिशन कैसे किया कि आई न्यू दैट मेनी एस्पिरेंट विल रेफर दीज बुक्स ओनली. सो आई चेंज फ्यू एग्जाम्पल्स फ्यू केस स्टडीज दैट द डेटा दैट वॉज देयर इन दीज बुक्स मैं उसको गूगल पे डालता था और दूसरे केस स्टडीज को मैं सर्च कर लेता था. अब इसका स्टेप बहुत सिंपल है. यू जस्ट हैव टू राइट ऑन गूगल दैट हेल्थ केस स्टडी फॉर ट्राइबल्स. यू जस्ट गूगल इट एंड देन यू कैन रीड सर्टेन आर्टिकल्स ऑन दैट. आई रेड फ्यू आर्टिकल्स और फिर उसका एक केस स्टडी जैसा बना लिया जिसमें मुझे अच्छा लगा उसका मैं केस स्टडी बना लिया. देन आई पुट इट ऑन माई नोट्स एंड इन कमिंग डेज आई विल ट्राई टू शेयर माई नोट्स ऑल्सो. इट इज़ नॉट देयर विथ मी वो डेली में मेरे फ्रेंड के पास है एंड आई विल ट्राई टू स्कैन दोज नोट्स एंड आई विल ट्राई टू अपलोड दोज नोट्स. सो उससे जो है एंड वैद सर इन जो है वो कुछ करेंट अफेयर्स के जो
बैक्टीरिया से वो शेयर करते थे विच इज़ रिलेवेंट टू एंथ्रोपोलॉजी. सो ही यूज टू शेयर ऑन व्हाट्सएप. तो उससे फिर मैं जो कुछ नया चीज़ जो चल रहा है एंथ्रोपोलॉजी, समथिंग इज न्यू हैपनिंग, समबडी न्यू रिसर्च इज हैपनिंग, दैट आई यूज टू मेक नोट्स एंड देन आई यूज टू इनकल्केट दोज एग्जाम्पल्स इन माई फाइनल आंसर. सो दिस आई विल शेयर शेयर इट ऑन माई टेलीग्राम चैनल एंड द लिंक टू माई टेलीग्राम चैनल विल बी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. द नेम इज शुभम कुमार स्ट्रैटेजी एंड नोट्स फॉर यूपीएससी सीएससी. सो इस पर मैं अपने नोट्स जो है वो मैं शेयर करूँगा. सो ये ऐसा एक यू नो आई ऑलवेज ट्राई टू मेक माई आंसर्स लिटिल बिट डिफरेंट. सो यहाँ से मैं अपना वैल्यू एडिशन किया. इफ़ यू हैव नॉट ज्वाइंड एनी कोचिंग इंस्टीट्यूशन, आप अगर कोई कोचिंग ज्वाइन नहीं करते, देन ऑल्सो यू कैन गूगल दोज टॉपिक्स एंड देन चेंज द एग्जाम्पल्स, चेंज द केस स्टडीज, यू कैन फाइंड न्यू एग्जाम्पल्स, न्यू केस स्टडीज, और बहुत आसानी से मिल जाते. यू जस्ट हैव टू गूगल इट कि एम्प्लॉयमेंट के लिए जस्ट राइट ट्रैवल्स एम्प्लॉयमेंट केस स्टडीज एंड यू कैन फाइंड द आर्टिकल्स ऑन दैट. सो ऐसे करके यू कैन मेक योर ओन नोट्स एंड यू कैन रेफर दीज सोर्सेज दैट आई हैव मैंशन. Apart from that, in 2020, I did the previous year questions analysis. I think this was very crucial step, और ये बहुत crucial है that you do previous year questions का analysis. अब मैं खुद से बैठ करके अपने friend के साथ में जो previous year के questions को देखा, उसको topic wise divide किया और analysis किया कि इसको हम कैसे answer कर सकते हैं. I tried to answer those questions, previous year questions. And also I try to predict कि UPSC कौन सा question अब next पूछेगा. I try to predict what questions UPSC can ask in future. और इस तरीके से अगर आप करें, for example in paper 2, simple जो है वो UPSC will ask question on Narmada man and Ramapithecus or Sivapithecus alternate years. वो alternate years ये पूछते हैं. So this year I was confident कि Narmada man पे बहुत chance है कि वो question पूछ देगा and the question was asked also. So इसी तरीके से आप analysis कर सकते हैं on those areas where you feel that UPSC may ask question certainly, वहाँ पे आप अच्छे से जो है और अच्छे से उसको prepare कर सकते हैं. Apart from this, what I tried to do different, कि मैं कोशिश करता था कि मेरा answer different हो, ना एक innovative हो, answer innovative हो, so that my answer is different than others, ताकि examiner को जो है वो अच्छा feel हो कि yes, this person has written something different, some new examples. And जो approach that I followed approach of paragraph plus point wise. In the same answer itself, I used to write a few things in paragraphs and I used to write in points also. और उसको अच्छे से explain भी करता था, but at the same time, my focus was कि एक number of points, certain number of points जो है वो cover हो जाना चाहिए. And I used to draw a lot of diagrams. मैं diagrams बनाता था, flow charts बनाता था. And then I used to write, from the lens of anthropologist. अब ये कैसे? There was a question on settlement pattern. So I have explained in one of my video also, कि settlement pattern generally we read about three things, like scattered, linear or concentrated एक जगह हो. So ये तीन settlement pattern होते हैं. But in my examination paper I wrote, being a student of anthropology, I also observe two more kinds of settlement in my village. और ऐसे करके मैं एक चौथा सेटलमेंट पैटर्न लिखा कि जब एक डैम वगैरह कंस्ट्रक्शन हो जाता है, इफ द एरिया इज फ्लड प्रोन, तो पूरा विलेज दो सेगमेंट में डिवाइड हो जाता है. एक डैम के एक साइड में पूरा जो है वो फ्लड वाला एरिया होता है और जहाँ पे एग्रीकल्चर होता है, और दूसरे साइड में पूरा सेटलमेंट होता है. सिमिलरली फिफ्थ सेटलमेंट आई रोट कि Because of certain communities, जैसे जो हॉर्टिकल्चरलिस्ट होते हैं, वो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स जो हैं वो अपने घर के पास में ही क्या कहते हैं वो लगाते हैं. सो वहाँ पे सेटलमेंट पैटर्न ऐसा हो जाता है कि कुछ देर विल बी सम हाउसेज एंड नेक्स्ट टू दैट देर विल बी सम फील्ड्स वेयर दे विल ग्रो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स, फिर हाउसेज, फिर फील्ड्स, फिर हाउसेज, फिर फील्ड, ऐसा एक सेटलमेंट पैटर्न. सो आई रोट टू एक्स्ट्रा सेटलमेंट पैटर्न एंड बेस्ड ऑन माई अंडरस्टैंडिंग, बेस्ड ऑन माई ऑब्जर्वेशन स्किल्स. And in my answers, I used to quote thinkers a lot. In 2019, I was not able to remember those many thinkers. But in 2020, I used to quote thinkers a lot. And then, I used to quote certain
ब्यूरोक्रैट्स ऑल्सो, लाइक बी डी शर्मा, ब्यूरोक्रैट्स हु टर्न्ड एंथ्रोपोलॉजिस्ट, लाइक बी डी शर्मा सर को मैं कोट करता था. फिर सम ब्यूरोक्रैट्स हु यूज एंथ्रोपोलॉजिकल नॉलेज एंड वो एंथ्रोपोलॉजी के बैकग्राउंड से नहीं भी हो, जैसे ओ पी चौधरी सर का दंतेवाड़ा मॉडल आई यूज टू कोट. सो दिस वे आई ट्राई टू मेक माई आंसर डिफरेंट. आई मैनेज माई टाइम वेल इन एग्जामिनेशन. लाइक दिस ईयर लास्ट के हाफ एन आवर में माई 50 मार्कर बचे थे, क्वेश्चन नंबर 5 इंटायरली बचा हुआ था एंड इट इज़ अ प्रीटी गुड टाइम मैनेजमेंट आई फील, क्योंकि 35 मिनट्स का जो है वो यू हैव टू अटेम्प्ट 50 मार्क्स. सो 30 मिनट्स लास्ट में बचे थे एंड आई हैड क्वेश्चन नंबर फाइव लेफ्ट. सो आई वॉज एबल टू मैनेज टाइम वेल. आई वॉज एबल टू राइट थिंकर्स, आई वॉज एबल टू राइट इन पैराग्राफ एंड पॉइंट्स एंड आई वॉज एबल टू राइट innovative answers and case studies and diagrams. So I think if you try to do all these things, then certainly you'll get decent marks in anthropology. Many people they ask ki if they want to prepare from their home, so what would be their resources. So I have explained my resources. Apart from that, I found Anudeep sir's blog on anthropology preparation very useful. If you want to refer books, any resources, then he has explained everything on his blog. You can refer those material. Anudeep Dereshetty ka khud ka blog hai and from there topic wise he has written the sources, so you can refer those. And many people they ask whether you have referred Braintree, Amber and Ember or not. I did not refer Braintree or Amber and Ember, and through these notes only and through Google only I prepared my own notes on that. मतलब खुद के नोट्स नहीं, मतलब जो बुक्स एंड इसके थे एंड सिलेबस वाइज आई कंपाइल्ड ऑल द नोट्स. अपार्ट फ्रॉम दैट पीपल आस्क कि वेदर इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू ड्रॉ डायग्राम्स और नॉट. सो आई ड्रू डायग्राम्स एंड फ्लो चार्ट्स बेसिकली फॉर टू रीजन. एक तो इट फिल्स द पेजेस एंड इट इज़ डिफिकल्ट टू राइट 50 पेजेस इन 3 आवर्स इफ यू जस्ट राइट द वर्ड. इफ आई एम राइटिंग सर्टन डायग्राम्स एंड ड्रॉइंग फ्लो चार्ट्स, इट यूज टू कवर द पेजेस ऑल्सो एंड प्लस इट विल गिव यू सर्टन डिफरेंट लुक टू योर आंसर सेट. और एक थोड़ा यू कैन express many more things through diagram, through flow charts. So that's why I used to use diagrams and flow charts a lot. And if somebody is interested to look for diagrams and flow charts, so it is there in these books that I have referred. And apart from that, there is one topper, I am not able to recall ma'am's name, she had shared all the diagrams and flow charts, and link to those I will share in my Telegram channel, and I will try to share the link in the video's description as well. And people ask which all topics which is difficult in anthropology to prepare. So I think for me it was archaeology, because usme cheeze yaad nahi hoti thi. I found archaeology difficult to prepare initially, but with time I prepared almost all the topics. It is very important that you prepare all the topics, because in the examination hall you would be able to choose the questions wisely if you have prepared all the topics. Earlier there was not any jumbling of questions, wo ek ek area ke ek ek questions rehte the, but now within 50 marks they ask questions from a lot different areas. So it is very important to prepare the entire topic. Apart from that, it is very important to link the topics, different topics that is there. So in paper 1 I used to write certain things of paper 2 as well. Aur phir paper 2 mein paper 1 ke main likhta tha. For example, you can quote thinkers, you can quote certain things like sacred complex mein you can write about diffusionism. So is tarike se you can quote these things in paper 2 also. So jaise for example culture is personality school of thought jo hai uske main jo thinkers hai usko main quote karta tha. Fir jo apne culture ecology hai, that I used to quote in paper 2. So these things you can interlink topics, it will add value to your answers and it will make your answers different. People ask some pros and cons related to anthropology as optional subject. I feel that every optional is good if you have that interest and if you have if the topics are according to your strength areas. So
आई डोंट थिंक कि कोई भी ऑप्शनल जो है वो खराब है या अच्छा है. इट जस्ट दैट हाउ मच इंटरेस्ट यू हैव एंड हाउ वेल यू हैव प्रिपेयर्ड इट. इवन दो द सिलेबस ऑफ एंथ्रोपोलॉजी इज लिमिटेड बट इफ यू वॉन्ट टू स्कोर वेरी गुड मार्क्स इन एंथ्रोपोलॉजी देन यू विल हैव टू डिवोट गुड अमाउंट ऑफ टाइम इन दैट एंड यू हैव टू प्रिपेयर एंड यू हैव टू रिवाइज अ लॉट. सो माई रिविजन स्ट्रैटेजी इट इंक्लूडेड कि जो भी वट एवर नोट दैट आई हैव प्रिपेयर्ड और कंपाइल्ड आई हैव टू रिवाइज इट अ लॉट विद आफ्टर prelims और उसको अच्छे से रिवाइज करके एंड आई यूज टू स्क्रिबल द आंसर्स बिकॉज आई यूज टू रीड इन क्वेश्चन आंसर फॉर्मैट. आई यूज टू स्क्रिबल ऑलमोस्ट 50% ऑफ द क्वेश्चन ऑन रफ पेजेस एंड नो आफ्टर जीएस पेपर जनरली वी हैव 5 days ऑफ ब्रेक. सो दिस इन दिस अटेम्प्ट आई रियलाइज दैट टाइम मैनेजमेंट इज वेरी क्रूशियल. दैट्स वाई ऑन 10th द जीएस पेपर गॉट ओवर एंड ऑन 12th एंड और 13th आई अपीयर्ड फॉर टेस्ट फॉर एंथ्रो टेस्ट. बिकॉज जनरली क्या होता है कि लास्ट के 15 दिन में हम लोग जीएस ही पढ़ते रह जाते हैं. 15-20 दिन में ऑप्शनल कहीं ना कहीं वो बहुत टाइम से जो है उस पर पकड़ छूट जाता है. दैट्स वाई आई रोट टेस्ट एंड टेस्ट के लिए मैं क्या किया, आई डिड नॉट ज्वाइन एनी कोचिंग दिस टाइम फॉर 2020 अटेम्प्ट. मैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे जैसे 2020 का मैं जब सी एस ई लिख रहा था तो मैं 2018 के और 2016 के इसके क्वेश्चन को मैं लिख लिया अपने से लाइब्रेरी में बैठ के. आई रोट इन 3 hours और इसमें जो है बिकॉज आई रोड टेस्ट ऑन 12th और 13th आई वॉज एबल टू रिवाइज माई इंटायर एंथ्रोपोलॉजी इन 1 or 2 days एंड आफ्टर राइटिंग टेस्ट आई रिवाइज अगेन टिल 14th और 15th एंड देन जस्ट यू नो 1 day प्रायर टू ऑप्शनल आई रिवाइज अगेन. सो आई रिवाइज इंटायर एंथ्रोपोलॉजी 3 times एंड इट हेल्प मी अलॉट बिफोर माई एग्जामिनेशन एंड इट ऑल्सो हेल्प मी टू इंटरलिंक द टॉपिक्स बिकॉज आई वॉज एबल टू रिवाइज द इंटायर सिलेबस इन लेस नंबर ऑफ डेज 1 or 2 days. तो इंटरलिंकिंग अच्छा हो जाता है एंड जो भी चीज अच्छे से याद की है वो अच्छे से रिकॉल होता है एग्जामिनेशन हॉल में. तो क्वालिटी ऑफ आंसर्स जो है वो अच्छे हो गए थे. अपार्ट फ्रॉम वट एवर आई हैव डिस्कस्ड आई ऑल्सो फॉलोड टू थिंग्स लाइक आई ऑलवेज यूज टू राइट ऑलमोस्ट इन एवरी क्वेश्चन आई यूज टू राइट द कंटेम्प्रेरी रिलेवेंस ऑफ दोज टॉपिक्स दैट हैव बीन आस्क्ड. सो इट यूज टू गिव दैट सेंस दैट दिस टॉपिक इज इम्पॉर्टेंट दिस सब्जेक्ट इज इम्पॉर्टेंट एंड आई यूज टू राइट administrative dimension a lot in paper 2 especially. So during conclusion I used to write these things and I used to write that if government implements this, if government hires more anthropologists then our approach to travels will change, it will have a holistic development. So these kind of things I used to write. Remember this exam is of administration, mainly of administration. So if you able to add administrative dimension to your answers, then it will make your answer more comprehensive and more better. Certain online materials that I referred, जैसे YouTube पे you can find videos on archaeology, जैसे भट्टाचार्य सर का videos है and also you can find मैं भी भारत series where 30 or 35 videos are there which covers the tribals, major tribals of India. So ये सारे videos, these videos I used to see and used to give me motivation also and used to add it used to add value to my answers also. People generally ask about the timetable for the optional preparation. So like I cleared initially that in 2019 I was able to cover only 30% holistically before prelims or after prelims then I covered. In 2020 because I have already covered all the optional, in 2020 my focus mainly was on covering those fringe topics which I left in 2019 plus I improve the content of all the syllabus that is there. Apart from that, after prelims, in 2019 I devoted 2 months entirely for optional. In 2020 I devoted the second month, like October mein prelims tha, October I read GS, then in November I read optional. A pura din bhar, matlab from 7:30 in the morning till 11:30 I used to read optional only. I used to read topic wise, I used to cover the topics.
सो इफ द टॉपिक इज देयर लाइक फॉर एग्जांपल थ्योरीज के टॉपिक्स हैं यूनिट नंबर 6 इन पेपर 1, सो उसमें वट एवर बुक्स आई एम रेफरिंग आई यूज टू रीड थ्योरीज इन यू नो एक साथ में आई यूज टू रीड इन अ कंबाइंड वे देन आई यूज टू मेक कंबाइन ऑल द नोट्स एंड मेक अ गुड नोट्स दैट आई विल रेफर लेटर. सो इस तरीके से आई कवर द इंटायर सिलेबस ऑफ एंथ्रोपोलॉजी इन वन मंथ and I was not able to write that number of tests in 2020 attempt. Only after GS paper I wrote two tests in between of the 5 days that we get. So this was the whole anthropology strategy that I tried to share, and whatever the doubts and notes that is there, I will share it on my Telegram. I will try to share it on my Telegram channel. Or hope your preparation is going in a good way. And all the best for your future. Thank you.